Good morning students, I am Amita Seth, welcome to BBVN online classes, and today I am back with the chapter the 100 dresses part 2. Okay, so we were discussing the 100 dresses part 2, which is written by Elinor Estes, and this actually chapter, it belongs to the main character Vanda Pendronsky, who actually already have shifted to some other big city, because many of the American girls, especially Peggy and her supportive friend Maddie, they used to mock her regarding her name and regarding the racial discriminations. Okay, so then both of them actually wanted to regret in front of her, want to apologize regarding what mistakes they have done previously. But Peggy actually, she was not at all serious. She was not taking all such her deeds very seriously. She thought that that she didn't have do any mistake. So let's see what happens next. There was no doubt about it. The Pendronsky were gone. How could they ever make amends? So, जो दोनों लड़कियाँ हैं Peggy और Maddie, वो कहाँ जाती हैं? Bogan Heights जाती हैं, और वहाँ पर वो किसको सर्च करने जा रही हैं? Vanda को, because वो उसे बताना चाहती हैं, एक तो sorry बोलना चाहती हैं, और वो उसे बताना चाहती हैं कि उसे first prize मिला है in the drawing competition. लेकिन जब वो जाती हैं, so there was no one in the house and they used to knock the door, but no response came. So it was sure कि जो Pendronsky family है वो वहाँ से shift out हो चुकी है. They turned slowly and made their way back down the hill. वो धीरे से मुड़ती हैं और वापस नीचे hill की तरफ, hill से नीचे उतर जाती हैं. Well, anyway, said Peggy, she is gone now. So what can we do? Besides, when I was asking her about all her dresses, she probably was getting good ideas for her drawings. She might not even have won the contest otherwise. तो अब Peggy जो है अपने आप को protect करते हुए बोल रही है कि well, कोई बात नहीं, अब तो वहाँ से जा चुकी है, तो हम क्या कर सकते हैं? और अगर मैं बार बार उसे उसकी dresses के बारे में नहीं पूछती, तो उसे इतने अच्छे ideas कहाँ से आते? तो वो drawing competition भी नहीं जीत पाती. Maddie turned this idea carefully over in her head, for if there was nothing in it, she would not have to feel so badly. अब Maddie बार बार इस आइडिया को मतलब अपने दिमाग में ला रही है कि ठीक है, वो जा चुकी है, और मतलब कहीं ना कहीं पॉजिटिव सोचने की कोशिश कर रही है, लेकिन बार बार उसे उतना ही बुरा लग रहा है कि वो Vanda को बिना सॉरी बोले Vanda वहाँ से चली गई. But that night she could not get to sleep, और वो पूरी रात सो नहीं पाई. She thought about Vanda and her faded blue dress. तो Maddie उस Vanda के उस जो लड़की है Vanda उसके बारे में और उसके faded से blue color की dress के बारे में ही सोचती रही. And the little house she had lived in, और जो छोटा सा घर जिसमें Vanda रहती थी उसके बारे में सोचती रही. And she thought of the glowing picture those 100 dresses made all lined up in the classroom. और वो बहुत चमकीली जो अच्छी lavishly radiant color से जो पिक्चर्स बनाई गई थी Vanda के द्वारा, तो वो एक लाइन में पूरे हंड्रेड्स ऑफ ड्राइंग्स जो थी पूरे क्लासरूम में पूरे लाइन से लगी हुई थी, उन पेंटिंग्स के बारे में Vanda Maddie सोच रही थी. At last, Maddie sat up in bed and pressed her forehead tight in her hands and really thought. और Maddie एकदम से सोचते सोचते बेड पे बैठ गई और बहुत टाइटली उसने अपना फोरहेड प्रेस किया और बहुत गहरे सोच में डूब गई. दिस वॉज द हार्डेस्ट थिंग शी हैड एवर डन. और ऐसी सोच तो, इतनी गहन सोच तो उसने कभी नहीं सोची, मतलब बहुत डीपली सोच रही है अब वो Vanda के बारे में. आफ्टर अ लॉन्ग टाइम शी रीच्ड एन इम्पॉर्टेंट कंक्लूजन. और बहुत देर तक सोचने के बाद वो एक इम्पॉर्टेंट डिसीजन, कंक्लूजन पर, एक रिजल्ट पर पहुँची. She was never going to stand by and say nothing again. उसने ये डिसाइड किया कि अब वो कभी भी किसी का भी गलत चीज़ में सपोर्ट नहीं करेगी और ना ही कभी किसी को कुछ गलत बोलेगी. If she ever heard anybody picking on someone because they were funny looking or because they had strange names, she would speak up. अगर उसने किसी को भी देखा कि कोई किसे badly behave कर रहा है, उसे चिढ़ा रहा है, because उसके funny name को लेकर उसे
या उसके लुक्स को लेकर उसका मजाक उड़ा रहा है, या उसके अजीब से नाम को, स्ट्रेंज नेम को लेकर अगर वो कोई किसी का मजाक उड़ा रहा है, तो वो ज़रूर बोलेगी, उसका प्रोटेस्ट करेगी, उसको अपोज करेगी, इवन इफ़ इट मीन्ट लूजिंग पैगीज फ्रेंडशिप। अगर इस दौरान अगर उसे पैगी की फ्रेंडशिप भी तोड़नी पड़े तो भी उसे कोई फर्क नहीं पड़ता, शी वुड अपोज द बुली पीपल। She had no way of making things right with Wanda. अब उसके पास ऐसा कोई रास्ता नहीं बचा था जिससे वो वांडा से वापस पैचअप कर सके। But from now on, she would never meet anybody else that unhappy again. अब से वो कभी भी किसी भी इंसान को नाराज नहीं करेगी। On Saturday, Maddie spent the afternoon with Peggy. और Saturday को Maddie ने अपना जो दोपहर का वक्त था वो किसके साथ बिताया? Peggy के साथ बिताया। They were writing a letter to Wanda Pendronsky. और वो Wanda Pendronsky को एक letter लिख रहे थे। It was just a friendly letter telling about the contest and telling Wanda she had won. तो just एक letter था Wanda Pendronsky को लिख रहे थे। एक friendly सा letter जिसमें वो बता रहे थे कि उसने कॉन्टेस्ट जीत लिया है। दे टोल्ड हर हाउ प्रिटी हर ड्राइंग वर, और वो उसे बताना चाहते थे कि उसकी कितनी सुंदर थी वो ड्राइंग्स। एंड दे आस्क्ड हर इफ़ शी लाइक्ड वेयर शी वाज लिविंग एंड इफ़ शी लाइक्ड हर न्यू टीचर, और वो पूछना चाह रहे थे कि अब वो कहाँ पर रहती है और उसकी न्यू टीचर कैसी है। दे हैड मेंट टू से दे वर सॉरी बट इट एंडेड अप विद देयर जस्ट राइटिंग अ फ्रेंडली लेटर द काइंड दे वुड हैव रिटर्न टू एनी गुड फ्रेंड एंड दे साइंड इट विद लॉट्स ऑफ एक्ट्स फॉर लव। दे मेल्ड द लेटर टू बॉगन हाइट्स राइटिंग प्लीज फॉरवर्ड ऑन द एनवेलप। सो वो एक्चुअली उस लेटर में दोनों सॉरी लिखना चाहती थी, लेकिन एक्चुअली में सॉरी लिखा नहीं, एक फ्रेंडली सा लेटर लिखा जिसमें बाद में लॉट्स ऑफ लव लिख दिया, और उन्होंने बॉगिन हाइट्स पे वो लेटर मेल कर दिया और उस पर लिख दिया एनवेलप पे प्लीज़ फॉरवर्ड, क्योंकि उन्हें न्यू एड्रेस तो पता नहीं था, इसलिए उन्होंने पुराने एड्रेस पे ही उसे सेंड कर दिया, जिससे कि अगर किसी को भी ये लेटर मिलता है तो वो आगे फॉरवर्ड कर देगा। Days passed and there was no answer. बहुत दिन निकल गए लेकिन अभी भी कोई जवाब नहीं आया उस लेटर का। But the letter did not come back. लेकिन लेटर वापस भी नहीं आया था। Obviously अगर लेटर आगे किसी को मिलता नहीं है तो लेटर वापस जिसने लिखा है लेटर उसके पास में वापस आ जाता है, लेकिन लेटर वापस भी नहीं आया। So maybe Wanda had received it. So हो सकता है Wanda ने इस लेटर को रिसीव कर लिया हो। Perhaps she was so hurt and angry she was not going to answer. और हो सकता है शायद वो इतनी ज़्यादा दुखी हो, इतनी ज़्यादा गुस्से में हो कि उसने उस लेटर का जवाब नहीं दिया हो। You could not blame her. हाँ, उसे भी ब्लेम नहीं करना चाहिए, इसमें उसकी क्या गलती, बिकॉज पैगी ने उसे चढ़ाया ही इतना, तो वो हो सकता है नाराज़ हो। Weeks went by and still Wanda did not answer. बहुत हफ्ते भी निकल गए लेकिन Wanda का लेटर का कोई आंसर नहीं आया। Peggy had begun to forget the whole business. अब Peggy ये सारी बातों को भूल चुकी थी, Wanda को लेकर, उस letter को लेकर, सब कुछ वो भूल चुकी थी। And Maddie put herself to sleep at night, making a speeches about Wanda, defending her from great crowds of girls who were trying to tease her with how many dresses have you got? And before Wanda could press her lips together in a tight line, the way she did before answering, Maddie would cry out, "Stop!" Then everybody would feel ashamed, the way she used to feel. So पैगी तो उन सारी बातों को भूल चुकी थी, वांडा के बारे में और उसको चिढ़ाने के बारे में, वांडा के स्कूल छोड़ने के बारे में, सब कुछ भूल चुकी थी। लेकिन मैडी, जिसको फ़र्क पड़ता था, जो रिग्रेट कर रही थी अपने बिहेवियर को लेकर, जो सॉरी सच में बोलना चाहती थी वांडा को, वो रात को कुछ ऐसे स्पीचेस बोलती थी, मतलब रात को सपने में बड़बड़ाती थी, और वो क्या सपने देखती थी अक्सर, कि वांडा को बहुत सारी लड़कियां चढ़ा रही हैं और मैडी जाकर उन लड़कियों को डांट रही है, और जब लड़कियां पूछ रही कि कितनी ड्रेसेस हैं तुम्हारे क्लोसेट में, तो वांडा जैसे कि हर समय वो अपनी लिप्स को टाइटली प्रेस करके खड़ी हो जाती थी, कोई जवाब नहीं देती थी, वैसे ही वो बिल्कुल चुपचाप खड़ी है, और मैडी वहाँ जाके उन लड़कियों को डांट रही है और बोल रही है स्टॉप इट, बंद करो ये सारी चीज़ें, और फिर जो सारी लड़कियां हैं वो बिल्कुल अशेम फील करती हैं, उन्हें शर्म आती है। तो मतलब ऑल इन ऑल मैडी चाहती यही थी कि वांडा वापस आ जाए और वो सबसे इस बार वांडा को बचाएगी, ठीक है। तो मैडी का ये जो सपना था वो पूरा नहीं हो पा रहा था, क्योंकि वांडा शी यूज्ड टू सेटल इन अनदर सिटी।
Now it was Christmas time and there was snow on the ground. तो क्रिसमस का टाइम आ चुका था और ऑब्वियसली अमेरिका की हम बात कर रहे हैं तो वहाँ पर क्या थी स्नोफॉल होता है विंटर्स में, तो वहाँ पर भी ग्राउंड पे बहुत ज़्यादा स्नो ही स्नो छाया हुआ है. क्रिसमस बेल्स एंड अ स्मॉल ट्री डेकोरेटेड द क्लासरूम, और क्लासरूम जो रूम नंबर 13 है वो उनको उसको क्रिसमस बेल्स से और बहुत सारे छोटे छोटे क्रिसमस ट्री से उस क्लासरूम को डेकोरेट किया गया है. ऑन द लास्ट डे ऑफ द स्कूल बिफोर द हॉलीडेज द टीचर शोड द क्लास अ लेटर शी हैड रिसीव दैट मॉर्निंग. और क्योंकि हॉलीडेज होने वाले थे, विंटर ब्रेक होने वाले थे, तो लास्ट दिन था स्कूल का, तो जो टीचर हैं उनकी मिस मैसन वो चाहती थी कि उनके हाथ एक लेटर आया था, उनके पास एक लेटर आया था जो उनको मॉर्निंग में ही मिला था, और वो चाहती थी कि पूरी क्लास को वो लेटर पढ़ के सुनाएं. ओके सो लेट्स सी इन द नेक्स्ट वीडियो कि उस लेटर में क्या था. शायद ये लेटर वांडा का ही तो नहीं था कहीं. सो लेट्स सॉल्व द मिस्ट्री इन द नेक्स्ट वीडियो. टिल देन हैप्पी लर्निंग.